हेलो दोस्तों, कैसे हो। मेरा नाम है शोएब और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल पार्ले ऑफ टेक। दोस्तों, मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। दोस्तों, आज हम 50,000 में गेमिंग और वीडियो एडिटिंग पीसी को बुल्ड करेंगे और आपको बताएंगे पीसी कैसे असेंबल करते हैं और उसकी फुल कॉन्फ़िगरेशन बताएंगे। दोस्तों, आज हम जो पीसी बुल्ड कर रहे हैं उसकी कॉन्फ़िगरेशन है इंटेल का लेटेस्ट 9 जनरेशन प्रोसेसर है, कोर i7 9700K। 9700K में 8 कोर है, 8 थ्रेड है, 12 MB कैश मेमोरी है, 3.60 गीगाहर्ट्ज़ अप टू 4.90 गीगाहर्ट्ज़ तक है। इसमें हम MSI का MPG Z390 गेमिंग प्रो कार्बन AC विद वाईफाई मदरबोर्ड लगाएंगे। यह MSI का प्रीमियम हैवी ड्यूटी मदरबोर्ड है। 16 GB DDR4 कोर्सर वेंजन्स 3000 मेगाहर्ट्ज़ की 2 रैम, टोटल 32 GB रैम इंस्टॉल करेंगे। स्पीड के लिए इंटेल की 660p सीरीज़ की 500 GB M.2 SSD लगाएंगे और उसके साथ स्टोरेज के लिए 2 TB सीगेट 12 कोटा हार्ड डिस्क यूज़ करेंगे। इस गेमिंग और वीडियो एडिटिंग पीसी को हम कूलर मास्टर के MB 511 कैबिनेट के में बुल करेंगे और पावर सप्लाई भी कूलर मास्टर की मास्टर वाट 750 80+ ब्रॉन्ज यूज़ करेंगे। इस हार्डकोर गेमिंग पीसी को कूल रखने के लिए हम इसमें कूलर मास्टर का मास्टर लिक्विड ML 360R RGB 3 फैन कूलर यूज़ करेंगे। ये इसको हैवी गेमिंग में भी बेटर परफॉर्मेंस के लिए कूल रखेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की। हम इसमें लेटेस्ट RTX सीरीज़ का 8GB 2070 MSI आर्मर ग्राफिक कार्ड लगाएंगे। ग्राफिक कार्ड सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, चाहे वो गेमिंग हो या एडिटिंग हो, इसलिए हम इसमें 8GB 2070 यूज़ कर रहे हैं। ये ग्राफिक कार्ड अभी का सबसे शानदार ग्राफिक कार्ड है। दोस्तों, ये तो इस पीसी की फुल कॉन्फ़िगरेशन है। परफेक्ट पीसी बुल्ड करना सीखना है के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।